वालेकुम फ्रेंड, वेलकम बैक टू अदर ब्लॉग। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं। आज हमारे पास ये सोनाटा, इसके अंदर प्रॉब्लम है कि इसका एडजस्टेड बैरिंग आवाज़ कर रहा है। तो इसको अभी हम इसका एडजस्टर बैरिंग खोलते हैं और अभी आपको दिखाते हैं। ये अभी हम खोलना शुरू करने लगे हैं जी। ये लगा होता है इसका एडजस्टर बैरिंग जी। तो ये भी हमारे उस्ताद जी हैं माशाल्लाह एक्सपर्ट। तो ये भी इसका एडजस्टर बैरिंग खोलने लगे हैं। साथ ये एडजस्टर बैरिंग की कर रहे हैं जी, बहुत ही ख़राब है, आवाज़ कर रहा है। ये एडजस्टर बैरिंग का आवाज़ कर रहे हैं। अभी हम अंदाजे हैं खोलना किसने, लेकिन है सामने लगा है एडजस्टर बैरिंग। साथ जी माशाल्लाह साढ़ा खोलने लगे एडजस्टर। और अभी आपको और गाड़ियों की दिखाते हैं कि क्या क्या किस गाड़ी का क्या काम हो रहा है। ये गाड़ी है वैगन और इसका इंजन खुला है, इसका इंजन ओवरऑल होगा, वो भी आपको दिखाएंगे वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। ये इसके इंजन की सफाइयाँ वगैरह होनी शुरू हो गई हैं। ये उस्ताद जी इसका काम कर रहे हैं माशाल्लाह। इसकी सफाइयाँ वगैरह होंगी, सारी नीट एंड क्लीन होगा। ठीक है, तो इसके एक गाड़ी का हमने इंजन ओवरऑल किया है V8 का। इस गाड़ी का इंजन ओवरऑल किया है इसको माशाल्लाह। आज हम इसको स्टार्ट करेंगे। ये न्यू मॉडल वाला इंजन है, आप देख सकते हैं। इसको विनोस लगे हैं फ्रंट पे। इसका सारा हमने ओवरऑल किया। इसको प्रॉब्लम ये आई थी कि इसका फ़ैन लगा हुआ था और इसके फ़ैन को किसी ने किया हुआ है ऑटोमेटिक। और आपको पता है कि V8 जितनी भी टेक्नोलॉजी की बड़ी गाड़ी हैं, उनका पंखा जो है वो ऑटो पे नहीं चलता, इनका फ़ैन बेसिकली डायरेक्ट होता है। ठीक है, तो भी हम इसका फ़ैन लगता है इधर इस जगह पे। तो इधर किसी ने इसको रेडिएटर लगा के ऑटो फ़ैन किए हुए इसके। ये अभी हम इसका डायरेक्ट फ़ैन करेंगे और इसका माशाल्लाह इस ऑटो फ़ैन की वजह से इसका इंजन ओवरऑल करना पड़ गया। ठीक है, क्योंकि आप माशाल्लाह टेक्निकल आदमी, आप सब जानते हैं कि इसका V8 का जो है फ़ैन वो इंजन के साथ चलता है। तो अभी हम इसको कोशिश करेंगे कि इसके इंजन के साथ वाली फिटिंग बनाएं, इसका रेडिएटर का शराउड बनाएं और इसको वो लगवाएं क्लच, इसका फ़ैन का क्लच। अगर नहीं होगा तो इंशाल्लाह इसकी, क्योंकि इसमें स्पेस बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, ये स्पेस आप देखते हैं इसका यहाँ तक, तो इसका रेडिएटर आना है। ठीक है, और अगर यहाँ तक इसका शराउड आया तो इस हिस्से में इसका पंखा नहीं लग सकता। तो अभी हम इसका पंखा ऑटो करेंगे। ये वैगन आर का माशाल्लाह इंजन जॉब है। और अभी आपको और गाड़ियाँ दिखाते हैं। ये करोला की डेंटिंग पेंटिंग हुई है, अभी ये सारी कंप्लीट हो रही है, रेडी हो रही है जॉब के लिए। ठीक है, इसके भी आपको वीडियो देंगे। छोटी छोटी इसके काम है, ये भी सारे इसके क्लियर हो रहे हैं। और ये फॉर्च्यूनर है, ये फॉर्च्यूनर लगा हुआ आया, ये देखें। ये पहले किसी ने तैयार किया है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा पटीन लगाई गई है। और आपको पता है कि बड़ी गाड़ी को पटीन के साथ तो बिल्कुल नहीं तैयार करती है। इसकी भी जब ये रेडी होगी इसके भी आपको वीडियो देंगे। ये माशाल्लाह सोनाटा लगी हुई है, इसका एडजस्टर बैरिंग खुल रहा है और एडजस्टर बैरिंग इसका खुलता है, फिर आपको इसकी हम वीडियो देंगे। जैसा कि व्यूअर आप देख रहे हैं, हमने इसका एडजस्टर बैरिंग बात जो कर रहा था इसको हमने ओपन कर लिया। इसका बेसिकली जो ये बैरिंग है ना, ये नहीं वास करता। जो इसका ये क्लच है ना, ये जाता है अंदर से ना, इसका मैग्नेट जो है स्प्रिंग वो लूज हो जाता है। ठीक है, तो अभी हम इसका ये एडजस्टर खोलेंगे। न्यू आ गया, वो न्यू आ गया, मैं आपको दिखाता हूँ। ये रजिस्टर इसका आ गया और ये इसका बोल्ट आ गया। तो ये अभी हम इसको लगाएंगे इंशाल्लाह और आगे आपको गाड़ी की वीडियो देंगे। इसको टेक्निकल तरीके से खोलना बड़ा इजी है। अगर कोई फर्स्ट टाइम बंदा खोलेगा तो वो एक दो परेशान होगा कि इसके लिए पता नहीं क्या क्या खोलना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर जगह कम होती है। लोग ज़्यादातर इसका माउंटिंग और इसका जनरेटर खोल के तो फिर ये ईजिली होता है। तभी क्लाइंट को ज़रा थोड़ी जल्दी थी, तो हमने इसको ऐसे ही थोड़ी मेहनत की और इसको ऐसे ही हमने इसको ओपन नहीं किया। जैसे कि आप देख रहे हैं, इस समय लेंटर इस पर क्लियर होगी थोड़ी सोनाटा। तो गाड़ी स्टार्ट कर यार, गाड़ी स्टार्ट है माशाल्लाह। एडजस्टर बिल्कुल क्लियर है। इसके अंदर एक और प्रॉब्लम है, रेस दे जरा दे रहे ऐसे बस। ठीक है, ये भी हमने इसका शटर का ग्रिप उतारा है। ठीक है, और इसका ये जो मैनीफोल्ड का ये सेंसर है ये ख़राब है। और ये जैसे हम इसका लगाते हैं हल्की और शटर नहीं काम कर रहा। और ये माशाल्लाह अभी गाड़ी स्टार्ट है। थोड़ी सी रेस दे ज़रा। गाड़ी इसकी स्टार्ट है हमारी माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी क्लियर है। तो वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें। और हमारा एड्रेस बिल्कुल ईजी है। आपने ये लड़कियों का कॉलेज है,
तो आपने इस तरफ से आना है और ये मिड कंपनी रोड का रास्ता जा रहा है, ठीक है। वो आगे शेल का पंप है कॉर्नर पे। तो ये प्लाजा में वो जेनियन ऑटो वाली के नीचे हमारी बेसमेंट में शॉप है। तो किसी भाई ने विजिट करना हो तो बायो में नंबर देंगे, तो इंशाल्लाह विजिट कर सकते हैं।